हे गाइस, तो गाइस कैसे हो भी लोग। तो गाइस आज मुझे सुबह सुबह टिप्सन दादा बोल रहे थे, वो भी जोर जोर से रो पीरो बोल रहे थे। तो मैं सोचा क्या हो गया, तो मैं अभी टिप्सन दादा को बोलने जा रहा हूँ क्या हो गया। हे टिप्सन दादा क्या हो गया आपको यार। अरे रो पीरो मैं तुम्हें सुबह सुबह बोल रहा था, जो मेरा दोस्त है ना उसको ना हेलीकॉप्टर चाहिए। तो हाँ टिप्सन दादा उसमें क्या बड़ी बात है, पर रो पीरो जो हेलीकॉप्टर है ना वो मिलिट्री बेस के अंदर है। तो ठीक है मैं अब भी लेके लेके आता हूँ। तो टिप्सन दादा दोस्त हमारे बहुत खास है यार, इसीलिए हम उस हम उनके लिए इतना रिस्क ले रहे हैं दोस्तों। और गाइस मैं उधर ज़्यादा देर तक रहा तो मेरे को 5 स्टार का पुलिस लग सकता है यार। पर क्या करें दोस्तों, जो टिप्सन दादा है वो अपने ही बंदे हैं दोस्तों। तो ये बॉक्स दिख रहा है, फटाफट से मैं इसको खोल देता हूँ। तो गाइस मेरे को खोल दो, इसमें को इधर 1290 रुपीज़ मिल चुका है दोस्तों। और फटाफट से अभी गाइस मैं ये गन हाथ में ले रहा हूँ, क्योंकि आर्मी वाले बहुत ख़तरनाक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं ये वाले बिल्डिंग जाऊँगा। मैं देखो इधर से गाइस हेल्थ कम हो रही है दोस्तों, मतलब गोली वोली डाल रहे दोस्तों यार। फटाफट से मैं जाता हूँ यार, यहाँ से फटाफट से मैं हेलीकॉप्टर पकड़ लेता हूँ। देखो यार एक बंदा तो आरपीजी लेके आ रहा है, ओ भाई गंदा गंदा डैमेज पड़ रहा है यार। यार तो गाइस यार मेरे को अभी डर लग रहा है, क्योंकि गाइस हमारे 3 स्टार पुलिस लग चुकी है यार, और 2 स्टार लग गई तो गाइस पूरे 5 स्टार पुलिस हम लोग के पीछे लग जाएंगे यार। मेरे को उसका बहुत खतरा है। और ऊपर से जो रोबोट्स है उनका भी, तो ओ भाई साहब। तो गाइस फाइनली एंड फाइनली हमारे जो मतलब स्टार्स है 3 स्टार्स वो हट चुके हैं। तो अभी हम सेफली जा सकते हैं दोस्तों। तो फटाफट से जाते हैं दोस्तों टिप्सन दादा के पास। तो ये क्या दोस्तों, टिप्सन दादा का घर आ चुका है दोस्तों। फटाफट से मैं इधर लैंड कर देता हूँ दोस्तों प्लेन को। यहाँ पे तो गाड़ी है, टिप्सन दादा के घर के सामने मैं लैंड कर देता हूँ दोस्तों। तो कैसा रहेगा, टिप्सन दादा को पता चल जाएगा मैं उनके लिए हेलीकॉप्टर लेके आया हूँ। एक काम करता हूँ, तो बस हाँ यहाँ पे ही लैंडिंग करता हूँ यार। चलो हो गया। तो टिप्सन दादा ये देखो मैं आपका प्लेन लेके आ चुका हूँ यार। ओ रो फिरो यार, थैंक यू यार, थैंक यू यार, तू मेरा बहुत अच्छा दोस्त है। अरे टिप्सन दादा आप तो हमारे बंदे हो यार, कोई ना। रो रो फिरो तूने तू मतलब पता था मुझको, तू मेरे लिए प्लेन ज़रूर लेके आएगा। अरे बस क्या यार टिप्सन दादा यार। तो चलो यार मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।